अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप सोच रहे होंगे कि मैं कहाँ चली गई, इतने दिनों से वीडियो ही नहीं डाली। तो मैं थोड़ी मसरूफ़ थी, हम लोग घर शिफ्ट कर रहे थे इसी वजह से। तो चलो मैंने आज सोचा कि चलो आज वीडियो डालते हैं, तो इसलिए हम बना रहे हैं टर्किश चिकन। तो यहाँ पर मैंने ली है 500 ग्राम चिकन। ये मैंने ऐसी स्ट्रिप में काट ली है। 500 ग्राम चिकन है। यहाँ पर मैंने ली है आधी चम्मच वाइट सफ़ेद मिर्च, आधी चम्मच काली मिर्च, आधी चम्मच अनियन पाउडर, आधी चम्मच गार्लिक पाउडर, आधी चम्मच सॉल्ट है, और आधी चम्मच से ज़्यादा 3/4 चम्मच रेड चिली पाउडर है। और ये मिक्स हर्ब है, इटालियन हर्ब मिक्स। तो ये सब हम चिकन में अभी मिला देंगे। इसको हम अच्छे से अभी मिक्स कर लेते हैं। तो चलिए जी, हमने मसाले मिक्स कर दिए हैं। अभी हम डालेंगे 1 चम्मच जितना योगर्ट, और 1 चम्मच हम टमाटो प्यूरी डालेंगे। ये बाज़ार वाली है, रेडीमेड वाली। उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम उसको मिक्स करके अच्छे से उसको साइड में रख देते हैं, फिर बाद में हम सॉस बनाते हैं। चलिए जी, हमने यहाँ पर एक फ्राई पैन ली है, चूल्हा ऑन कर लिया है। अभी हम बनाते हैं वाइट सॉस। तो इसके लिए हमें चाहिए यहाँ पर 25 ग्राम जितने बटर। तो बटर डाल लेंगे। चलिए, यहाँ पर बटर मेल्ट हो गया है। तो यहाँ पर मैंने मैदा लिया है 3 चम्मच, उसको हम डाल देते हैं और इसको हम भून लेंगे अभी अच्छे से। बटर कम लगे तो हम बटर डाल सकते हैं उसमें, और मैं थोड़ा सा बटर डालूँगी, मुझे कम लग रहा है। चलिए, मुझे बटर कम लग रहा है तो मैं थोड़ा 15 ग्राम जितना और डालूँगी बटर। चूल्हा मैंने स्लो पे रखा है कि वो जल ना जाए, इसी वजह से। चलिए, तकरीबन 1 से 1.5 मिनट हो गई है, अच्छे से आटा भुन गया है। तो अभी मैं आराम से यहाँ पर दूध डालूँगी। मैंने 1 मग जितना दूध लिया है, बड़ा वाला मग है। मैं थोड़ा थोड़ा करके डालूँगी। उसको अच्छे से मिक्स करना है। अभी ये जो लम्स है वो ख़त्म हो जाने चाहिए। ये देखो, मैंने अच्छे से मिला लिया है। पूरे लम्स अभी नहीं ख़त्म हुए, थोड़े थोड़े बाकी है अभी भी। इसको बहुत गाढ़ा नहीं करना हमने सॉस को। तो अभी हम डाल देते हैं सॉल्ट और पेपर।
ये देखें सॉस की कंसिस्टेंसी। उसको बहुत गाढ़ा नहीं रखना और बहुत पतला भी नहीं, ये बराबर है। बाद में ठंडा होके और ठीक हो जाएगा। तो अभी हम चूल्हा बंद कर देते हैं। चलिए अभी हम चिकन को कुक कर लेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने फ्राई पैन ली है, उसके अंदर अभी 2 चम्मच इतना ऑलिव ऑयल डालूँगी। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल ना हो तो आप नॉर्मल ऑयल भी डाल सकते हैं। ऑयल हीट हो गया है, चूल्हा मैंने फुल ही रखा है। यहाँ पर मैंने जो चिकन मैरिनेट करके रखी थी तो उसको मैं डाल दूँगी। चूल्हा इसलिए फुल रखा है कि चिकन है तो चिकन को फुल पर कुक करे तो अच्छा है, क्योंकि बाद में उसको स्लो कर देंगे तो उसका पानी बहुत निकलेगा। मैं 1 से 1.5 मिनट तक एक तरफ होने दूँगी, बाद में उसको पलटाऊँगी। चलो जी 1.5 मिनट हो गया है, मैं उसको पलटती हूँ। तकरीबन 2-3 मिनट हुई है, मैं बीच बीच में पलट ही रही हूँ उसको। अभी उसको 2-3 मिनट और कुक होने देंगे। चलेगी अभी ये चिकन कुक हो गई है, तो अभी हम इसको चूल्हा बंद कर देंगे और इसको साइड में रखते हैं, फिर बाद में सब असेंबल करेंगे। ये देखो कितनी अच्छी कुक हो गई है। तो अभी चूल्हा बंद कर देते हैं हमारा। तो चलिए हम यहाँ पर करते हैं लेयर, उसकी असेंबल करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कैसरोल ग्लास की ट्रे ली है, उसके अंदर हम सब लेयर लगाएंगे। पहले मैं चिकन डाल दूँगी। चलिए चिकन हमने डाल दी है, उसको अच्छे से पूरी ट्रे में फैला देंगे। और मुझे कैप्सिकम पसंद है तो मैं एक ही तरफ कैप्सिकम डालूँगी। ये 3 कलर के कैप्सिकम है, मैं थोड़े से उसमें डालूँगी। एक तरफ मुझे पसंद है, बच्चों को नहीं पसंद, इसलिए एक ही तरफ डालूँगी। अभी डाल देंगे वाइट सॉस। चलिए देखिए मैंने अच्छे से वाइट सॉस पोर कर दिया है। अभी हम डालेंगे चीज़। मेरे पास मोज़रेला चीज़ है, मैं मोज़रेला चीज़ डाल रही हूँ। तो ये देखिए हमने सब अच्छे से मिला लिया है। अभी हम उसको बेक कर लेंगे। पहले प्री हीट करके 180 डिग्रीज़ पे प्री हीट करके उसको 15 to 20 मिनट बेक करेंगे।
ये हो रहे हैं। अभी हमने ओवन में रखा है, उसको बंद कर देते हैं। 15 से 20 मिनट उसको होने देंगे। तो ये देखिए हमारी चिकन टर्किश रेडी है। अभी हम उसको डिश आउट करते हैं। तो हमने डिश आउट कर लिया है। बहुत ही यम्मी और इजी रेसिपी है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और लाइक का बटन ज़रूर दबाइए। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।